तो नमस्कार मित्रों, स्वागत है तमारू आजना आ विडियोनी अंदर। दोस्तों, आजना आ विडियोमां आपणे गुजरातमां अति भारे वरसाद पड़ी रह्यो छे अने गुजरातमां वावाझोडानी असर पण देखाई रही छे। तेना लीधे अनेक नुकसानो पण थई रह्या छे। तेना विषे आपणे आजे वात करवाना छीए। तो विडियो सारो लागे तो विडियोने लाइक करी चेनलने सब्सक्राइब करी देजो। तो दोस्तों, बिपरजोय वावाझोडानुं गुरुवारे गुजरातना दरियाकांठे लेन्डफ्लो थता जल जमीन अने वायु तोफान साथे जोवा मळी रह्युं छे। सौराष्ट्र कच्छना दरियाकांठा पर भारे पवन अने वरसादने कारणे अनेक जग्याए वृक्षो, वीजपोल अने होल्डिंग धराशायी थया छे। दूध, न्यूज़पेपर जेवी रोजिंदा चीज वस्तुओमां भारे असर वर्ताई रही छे। तो उत्तर गुजरातना गईकालथी भारे पवन साथे वरसाद पण पड़ी रह्यो छे, जेने कारणे अनेक वृक्षो धराशायी थया छे। मध्यराते कच्छमां बंदर पर एक विशाळ वहाण पलटी खाई गयो छे। बिपरजोय वावाझोडाना कच्छवासीओने 25 वर्ष जूनी कंडला वावाझोडानी याद पण अपावी दीधी छे। दोस्तों, आजना विडियोमां बस आटલું જ હતું। મળીશું એક નવા વિડિયો સાથે। ત્યાં સુધી વિડિયોને લાઇક કરી ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરી દેજો दोस्तों।